नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे एलडीसी टाइपिंग 2026। भी टाइपिंग में क्या क्या पूछा जा सकता है, कितना समय रहेगा, क्या टाइपिंग करवाएंगे, कितने शब्द होंगे, ये सब कुछ हम लोग इस विषय में बात करेंगे। कितने अंक मिलेंगे शब्द को, कितना अंक का क्वेश्चन आएगा, कितना अंक का पैराग्राफ आएगा, वो सब इसमें हम लोग बात करेंगे। तो ये वीडियो लंबा हो सकता है मेरे दोस्तों, आप इसको प्रॉपरली देखेंगे तो हर एक जानकारी मैं लेके आया हूं आप लोगों के लिए, तो इसमें आपको बताऊंगा। आप वीडियो के लास्ट एंड तक बने रहिएगा ताकि आपको हर एक जानकारी मेरे भाइयों और बहनों तक मिल सके। और आप मेरे YouTube चैनल पर नए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा यार। आप लोग जानकारी ले लेते हो पर सब्सक्राइब नहीं करते, तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बाद में जानकारी लीजिए और लाइक भी कर दीजिएगा। आपका एक लाइक हमें ऐसी वीडियो बनाने के लिए बहुत ज्यादा प्रोत्साहन करता है। बहुत ज्यादा मेहनत लगती है भाई इतना सब कुछ तैयार करने में, तो एक लाइक आपका बनता है। देखिए हम लोग पहले हिंदी की बात करते हैं। हिंदी में टाइपिंग आपका पैराग्राफ आएगा। इस हिंदी में हम लोग गद्यांश बोल सकते हैं और इंग्लिश में पैसेंज बोल सकते हैं। ये आपको टाइपिंग करवाया जाएगा। इतना सब कुछ मैं लिख नहीं सकता, इसलिए छोटा छोटा फॉर्म में बता रहा हूँ, आप समझते जाइएगा और वीडियो को अच्छे से देखते जाइएगा। इसमें पैराग्राफ आ गया। इस पैराग्राफ में आपकी गति देखेंगे, ठीक है, प्लस आप ये जो पैराग्राफ कर रहे हो इसमें आपकी शुद्धता देखेंगे। शुद्धता मतलब आपने कितना सही ये पैराग्राफ किया है वो देखेंगे, ठीक है दोस्तों। अंक ये हिंदी का 50 का रहने वाला है। समय आपको 10 मिनट दिए जाएंगे, ठीक है दोस्तों। शब्द, कितने शब्दों का पैराग्राफ होगा, यह सबसे बहुत बड़ी बात होती है। 400 शब्दों का पैराग्राफ होगा हिंदी में। हिंदी का प्रत्येक शब्द हमारा होगा 0.0625 अंक का होगा हमारा। ये है हमारा हिंदी का टाइपिंग का पूरा शेड्यूल। गद्यांश आएगा, पैराग्राफ आएगा, उसमें आपका गति, आप कितना सही करते हो, कितना गलत करते हो, ये इसमें शुद्धता और गति का देखेंगे। वो कुल अंक 50 का होगा। समय 10 मिनट का दिया जाएगा। कम से कम 400 शब्द आपसे टाइपिंग करवाएंगे। प्रत्येक अंक 0.0625 का एक अंक होगा, ठीक है। अब हम लोग अंग्रेजी की बात करते हैं, तो अंग्रेजी में भी एक पैराग्राफ दिया जाएगा। एक पैराग्राफ दिया जाएगा, फिर इसमें निर्धारित समय होगा। इस निर्धारित समय में भी आपका वो क्या बोलते हैं स्पीड टेस्ट होगा और आप कितना भी शुद्धता के साथ में करते हो, ये भी सेम जैसे इंग्लिश वाले में रहेगा, ठीक है दोस्तों। गद्यांश इसमें ही देंगे, इसमें पैराग्राफ बोल सकते हो। अंक की हम लोग बात करें 50 अंक के आसपास होंगे। फिर वही आपको 10 मिनट मिलेगा। इसमें 500 शब्द दिए जाएंगे। कितने शब्द दिए जाएंगे? 500 शब्द दिए जाएंगे, ठीक है दोस्तों। एक शब्द, प्रत्येक शब्द कितने का होगा? 0.05 अंक का होगा मेरे साथियों और मेरी बहनों। अब आप सब्सक्राइब नहीं किए तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आगे की जानकारी हम लोग विस्तार रखेंगे। इन दोनों की बात करें तो इन दोनों में नेगेटिव मार्केटिंग नहीं होगी, आपका नंबर नहीं कटेगा। आप जो ये पैराग्राफ कर रहे हो इसमें आपके नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी, आपका नंबर नहीं कटेगा।
और साथ में जुड़ेगा भी नहीं। आप इधर 400 शब्द का आपको दिए जा रहे हैं, आप अगर 300 शब्द करते हो और 100 शब्द गलत करते हो तो 300 शब्द के ही आपको मार्क्स मिलेंगे, 100 शब्द के आपके काट लिए जाएंगे, उसका कोई आपको अंक नहीं दिया जाएगा, ना जुड़ेगा। ठीक है दोस्तों। और दूसरी और सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आपने टाइपिंग कर दी है, आपने टाइपिंग कर दी है तो दोस्तों आप जैसे ही इंटर का बटन मारोगे तो वो सेव हो जाएगी, उसको आप बैक स्पेस नहीं कर सकते, उसको आप डिलीट नहीं कर सकते। एक बार में एक ही बार टाइपिंग होगा, जैसे इंटर मार दिया हो बात खत्म। इंटर मारने से पहले आप उसको सुधार सकते हो। ये हमारा टोटल हिंदी और इंग्लिश का आपको जितनी जानकारी थी उतनी सब बता दी, आप पूरा ध्यान से तैयारी करके जाइएगा। अब कंप्यूटर में 2013 के बाद में MS वर्ड और MS एक्सेल, ये दोनों 2013 के बाद में। अब इसमें भी आपका नॉर्मल टेस्टिंग हो सकता है। क्या क्या टेस्टिंग हो सकता है वो हम लोग बात करेंगे। पैराग्राफ, फॉर्मेटिंग, ठीक है दोस्तों, प्लस आपको बोल्ड, इटालियन और ऐसे शब्द लिख अंडरलाइन, ऐसे शब्द लिखने के बाद में ऐसे अंडरलाइन करता है वैसे अंडरलाइन। ठीक है दोस्तों। टेबल बनाना, ठीक है दोस्तों। फिर सबसे मैंने और ध्यान देने वाला बात है बेसिक एक्सेल फॉर्मेटिंग आएगा। ठीक है दोस्तों, ये अपना कंप्यूटर का टोटली शेड्यूल है। आपको हिंदी को समझ में आ गया, इंग्लिश का समझ में आ गया, ये आपका कंप्यूटर का है, तो आप कंप्यूटर भी ये तैयार करके जाइएगा। कुल अंक कितने होंगे? कुल अंक 100 का होगा। टोटल टाइम आपको 20 मिनट टाइपिंग का दिया जाएगा, हिंदी और इंग्लिश। इस कंप्यूटर सामान्य ज्ञान में थोड़ा बहुत टाइमिंग और बढ़ा दिया जा सकता है, 10 मिनट के आसपास, तो ये आ सकता है। ये आपका मैंडेटरी है, ये टाइम पे आपको दिया जा सकता है, तो इसका भी समय 10 मिनट प्लस कर दिया जाएगा। टोटल 30 मिनट के आसपास आपका एग्जाम होने वाला है, तो आप ये अच्छे से तैयारी करके जाइएगा। और सेफ स्कोर सबसे मेन बड़ी बात है, 6 नंबर पॉइंट। सेफ स्कोर 130 प्लस के आसपास रहेगा। ऑल कैटेगरी, सभी कैटेगरी के स्टूडेंट्स 130 प्लस के आसपास तैयारी करके जाइएगा, क्योंकि इसमें जो 3 गुना स्टूडेंट बुलाएंगे उसमें से टाइपिंग और ये इनमें से ही आधे बच्चे बैक फॉरवर्डिंग हो जाएंगे। तो हो सकता है अगर ऊपर वाला आशीर्वाद बनाए, दया दृष्टि बनाए, तो ये बच्चा भी हमें पास होने वाला दिख जाएगा टाइपिंग के जरिए से, और 170 वाला हमें बाहर निकलता हुआ दिख सकता है। तो आप टाइपिंग एक मेन महत्वपूर्ण बात इस एलडीसी के एग्जाम में एक मेन अध्याय है, तो आप इसकी एकदम अच्छे से तैयारी करके जाइएगा। इसमें एक एक पॉइंट, एक एक नंबर आपका बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो सकता है। और आपको ये जानकारी कैसी लगी हो इसके बारे में हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। आपको एलडीसी के बारे में और क्या जानकारी चाहिए वो भी हमें बताइएगा। एलडीसी की ये तीसरा वीडियो है जो आपको इतना अच्छे से मैं समझा रहा हूं।
और अदर किसी चैनल पे नहीं समझा रहे। आपके साथ में हम लोग खड़े हैं, आप अच्छे से तैयारी कीजिए, जॉब कीजिए और हमारा देश उज्जवल बनाइए। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।